الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. سلسلة تفسير کی یہ دوسری نشست ہے سورة الواقعہ سے متعلق. ابھی کچھ دیر پہلے اس سے پہلی والی نشست میں میں نے سورة الواقعہ سے متعلق یعنی اس کا نام اس سورے کا اور یہ سورہ کا مکی یا مدنی ہونا میں نے بڑی تفصیل سے بتایا ہے. الحمدللہ اس نشست میں سورۃ الواقعہ ہی سے متعلق مزید دو باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا انشاءاللہ. تین باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ یہ جو سورہ ہے اس سورے کا جو زمانہ نزول کیا ہے, کب یہ سورت نازل ہوئی ہے. اس سلسلے میں ایک روایت ملتی ہے ہم کو, فضائل القرآن ایک کتاب ہے جو میں نے سورۃ العلق سے لے کر کے اب تک جتنی بھی سورتوں کی میں نے تفسیر کی ہے سبھوں کے آغاز میں میں نے آپ کو یہ بات بتائی ہے کہ فضائل القرآن ایک کتاب ہے جو بہت ہی معروف کتاب ہے, مطبوع ہے, المکتبۃ الشاملہ میں بھی موجود ہے. ابو عبداللہ محمد ابن الضریس ایک معروف عالم دین ہیں, جید عالم دین ہیں, ثقہ عالم دین ہیں, بہت معتبر ہیں, علمی دنیا میں بڑا مقام ہے آپ کا. 294 ہجری سنہ وفات ہیں. ان کے جو دادا ہیں ابو زکریہ یحییٰ ابن الضریس, وہ تو صحیح مسلم کی روات میں سے ہیں, اور سفیان ابن سعید الثوری رحمہ اللہ کے خاص تلامذہ میں سے ہیں. 203 ہجری سنہ وفات ہیں ان کا. ان کے پوتے ہی ابو عبداللہ محمد ابن الضریس, ان کی جو کتاب ہے کتاب فضائل القرآن, اس میں قرآن مجید سے متعلق کئی ایک مباحث انہوں نے لکھے ہیں الحمدللہ. ایک مبحث یہ بھی ہے کہ اول ما نزل من القرآن, یعنی سب سے پہلے قرآن مجید کی کون سی صورت نازل ہوئی, پھر کون سی, پھر کون سی. اس سلسلے میں انہوں نے اپنی سند سے ایک روایت لائے ہیں, لیکن اس سند پر کافی کلام ہے اور یقیناً وہ جو ہے مطلب کسی طور پر بھی قابل احتجاج سند نہیں ہے. لیکن اس روایت کو رکھ کر یا اس سے ملتی جلتی جو دیگر روایات ہیں جس میں سب سے پہلے کون سی صورت اللہ کے رسول پر نازل ہوئی, پھر کون سی, پھر کون سی, یہ جو ترتیب ہے اس ترتیب کو جو ہے مطلب اس کا لحاظ رکھا گیا ہے. اس مناسبت سے تفسیریں آئی ہیں ہمارے سامنے, یعنی تفسیر القرآن حسب ترتیب النزول, یعنی جو قرآن مجید کے نزول کی جو ترتیب ہے, ایک تو سورۃ الفاتحہ, سورۃ البقرہ, سورۃ آل عمران, یہ تو مصحف کی ترتیب ہے. جو زمانی جو ترتیب ہے اس کے حساب سے بھی تفسیریں آئی ہیں, تو انہی روایات کو سامنے رکھ کر کے جو ہے اس کو رکھا گیا ہے. تو اس میں انہوں نے جو ہے جو سورۃ الفاتحہ سب سے پہلی جو سورت نازل ہوئی ہے سورۃ العلق, اس اعتبار سے 46ویں سورت اس کو ذکر کیا انہوں نے, 40 پر 6, یعنی یہ جو سورت ہے سورۃ الواقعہ. ابو الشعثاء ایک عالم دین ہے جو بہت معتبر ہیں, علمی دنیا میں بڑا مقام ہے آپ کا, عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کے خاص تلامذہ میں سے ہیں. عبداللہ بن عباس بہت چاہتے تھے ان کو, عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے لوگ سوال کرتے تھے تو کہتے تھے کہ جو ہے تم مجھ سے سوال کرتے ہو, تسألوننی وفیکم وفیکم جابر بن زید, اور تمہارے درمیان جابر بن زید ہیں, یعنی ابو الشعثاء. ابو الشعثاء یعنی بہت بڑا نام ہے علمی دنیا میں, لوگ نہیں جانتے ہیں, علمی دنیا میں بہت بڑا نام ہے ابو الشعثاء جابر بن زید. تو ان کا کہنا یہ ہے کہ جو ہے یہ سورۃ الشعراء جو سورت ہے سورۃ الشعراء, اس سے پہلے یہ سورت نازل ہوئی ہے اور سورۃ الطٰہٰ کے بعد, یعنی سورۃ الطٰہٰ کے بعد نازل ہوئی ہے اور سورۃ الشعراء سے پہلے یہ سورت نازل ہوئی ہے. مولانا خلیل چشتی جو ہمارے پڑوسی ملک عالم دین ہیں, قرآن مجید کا جو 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 ربط ہے سورتوں کا آپسی, اس سلسلے میں آپ کی کتاب ہے جو بڑی معتبر کتاب ہے اس معاملے میں, ماشاءاللہ بڑی اچھی کتاب ہے اور بڑی محنت سے ترتیب دی گئی کتاب ہے ماشاءاللہ. اس میں انہوں نے اس سورے سے متعلق سورۃ الواقعہ سے متعلق انہوں نے لکھا کہ ایک تو یہ سورۃ الطٰہٰ کے نزول کے بعد نازل ہوئی ہے یہ سورت, اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ جو حبشہ کے لیے چلے گئے تھے تو حبشہ جانے کے بعد یہ سورت نازل ہوئی ہے, اور بالضبط انہوں نے کہا ہے کہ عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ کے قبول اسلام سے پہلے یہ سورہ نازل ہوئی ہے, گویا کہ نبوت کے 5ویں سال لگ بھگ.
ये कुरान मजीद का ये जो सूरत है सूरत अलवाकिया, इसकी जो ज़मनी तरतीब है उस एतबार से मैंने गुफ्तगू की है। इस सूरे में जो मकासद हैं, जो अगराज हैं, जो मकसूद है इस सूरे से मुतालिक हुई है कि एक तो क़यामत का जो वाक़िया होना है उस सिलसिले में लोगों की तज़कीर, लोगों को नसीहत करना, लोगों को आगाह करना, और जन्नत जन्नत से मुतालिक जो नेमतें हैं, जहन्नम जहन्नम से मुतालिक जो अज़ाब हैं उससे मुतालिक वाकिफ़ करवाना। क़यामत वाक़ होगी उस सिलसिले में अल्लाह सुबहान व तआला ने मुतअद्दिद दलाइल दी हैं, इंसान की तख्लीक को रखकर, आसमान की तख्लीक को रखकर और ज़मीन और आसमान के दरमियान की जो चीज़ें हैं उनकी तख्लीक को सामने रखकर उनको बतौर दलील के पेश करके अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क़यामत का वाक़ होना साबित किया है। इसी तरह से इस सूरत में एक ख़ास बात यह भी है कि इससे पहले वाली जो सूरत है सूरतुर रहमान, उसमें यानी अहले जन्नत और अहले जहन्नम का जो बयान है, इस सूरत में अहले जन्नत के भी दरमियान जो तफाजुल है उनमें भी जो एक दूसरे पर जो सबकत है, एक दूसरे पर का जो बड़ा मकाम है, उसको भी इस सूरे के अंदर बयान किया गया है। इस सूरे में एक बात ये भी बयान की गई है कि इंसान जो मौत का तो इनकार नहीं करता है लेकिन क़यामत के वाक़ होने का जो इनकार करता है, तो मौत के वक्त उसकी जो बेबसी है, उसकी जो बदहाली है, और उस वक्त उसके अंदर की जो बेचैनी जो होती है, खुसूसन ला क़द्दर अल्लाह एक शख्स काफिर है, काफिर से मुतालिक क्या चीज़ें होती हैं वो भी इस सूरे के अंदर बयान की गई हैं, और अल्लाह सुबहान व तआला की अज़मत से मुतालिक मुतअद्दिद दलाइल इस सूरे में बयान किए गए हैं। और एक ख़ास बात जो इस सूरे में तवज्जो दिलाई गई वो ये कि कुरान मजीद अल्लाह की तरफ से नाजिल करता किताब है और ये बंदों के हक़ में अल्लाह की एक अजीम नेमत है। इस नेमत की कदर होनी चाहिए। कौन इस नेमत की कदर करता है, कौन इस नेमत की नाकदरी करता है, दोनों के लिए जुदा जुदा क्या क्या जजा अल्लाह ने रखी है, उन सब का जिक्र अल्लाह ताला ने इस सूरे में बयान किया है कि सूरतुल वाक़िया के अंदर। ये इसके अगराज़ और मकासे से मुतालिक मैंने बात आपके सामने रखी है। इस नशिस्त में सूरतुल वाक़िया से मुतालिक एक तीसरी बात यह है कि इस सूरे के जो फ़ज़ाइल हैं, हालांकि मैंने कहा है अहले इल्म जो इस सिलसिले में हमें बयान करते हैं बताते हैं कि हर सूरे की कोई फजीलत हो ऐसा नहीं है, हर आयत की कोई फजीलत हो ऐसा भी नहीं है, कुछ सूरतों की फजीलत होती है, कुछ सूरतों की फजीलत होना ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। जिस तरह से हम देखते हैं कि हर सूरे की कोई ना कोई फजीलत हो, सुभानअल्लाह, ये बिल्कुल गलत है, दुरुस्त नहीं है। लेकिन सूरतुल वाक़िया की भी कोई फजीलत है क्या? कि हाँ है, एक उमूमी फजीलत है जो कई सूरतों को शामिल है, उसमें सूरतुल वाक़िया भी है। एक खुसूसी फजीलत है जो इस सूरत से मुतालिक ही है। एक सूरतुल वाक़िया के नाम पर एक ख़ास फजीलत भी है जो लोगों में तो आम है लेकिन रसूलुल्लाह से साबित नहीं है, उसे तो मैं आने वाली नशिस्त में बयान करूँगा इंशाअल्लाह। इस नशिस्त में इतनी बात है कि इस सूरे की कुछ आम फजीलत है, कुछ ख़ास फजीलत है। आम फजीलत क्या है, जो कि मैंने सूरतुल अलक़, सूरतुस सबा, सूरतुत तहरीम, सूरतुल बगीना, सूरतुन नाज़ियात, हर सूरे के आगाज़ में मैंने वो हदीस सुनाई है, चूँकि उसमें आम फजीलत बयान की गई है। एक हदीस मुबारक है मुसनद अहमद की और जो है मुसनद अत्तियालिसी, अबू दाऊद अत्तियालिसी की, उन दोनों में हदीस मौजूद है। एक सहाबी रसूल हैं, वासिला नाम है उनका, वासिला बिन अल असका रज़ियल्लाहु अन्हु, मुअम्मर सहाबी, 100 से ज़ायद उम्र थी उनकी, 100 साल से ज़ायद उम्र अल्लाह ने अता किया आपको, मुल्क शाम में रहते थे। उनके एक शागिर्द थे अबुल मलीह इब्न उसामा अल हमदानी, वो कहते हैं, वो 98 हिजरी सन वफात है उनका, उलमाए बसरा में शुमार होते हैं। वो कहते हैं कि वासिला बिन अल असका रज़ियल्लाहु अन्हु ने हमें बयान किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि कुरान मजीद की जो सूरतें हैं उसे आपने तकसीम की फजीलत को बताने के लिए, कहा कि उती तो मकान तौरा, तौरात जो अल्लाह ने मूसा को अता की है उसकी जगह में अल्लाह ने मुझे कुरान के एतबार से कहा कि उती तो मकान तौरात असबउ, यानी जो सब अतिवाल, जो सात लंबी सूरतें हैं, सूरतुल बकरा, सूरत आले इमरान, सूरतुल निसा, सूरतुल माईदा, सूरतुल अनआम, सूरतुल आराफ, और सातवें नंबर पर सूरतुल अनफाल और सूरतुल तौबा, ये दोनों सूरतें मिलाकर एक। कहा कि ये सात तवील सूरतें अल्लाह सुबहान व तआला ने मुझे तौरात की जगह में अता फरमाई हैं। वो उती तो मकान ज़बूर अलमईन, जो आयतें, जो सूरतें जिसमें 100 से ज़ायद आयतें हैं या 200 के करीब करीब, कहा कि वो जो सूरतें हैं वो अल्लाह ने मुझे ज़बूर की जगह में अता की हैं। वो उती तो मकान अल इंजील अलमसानी, अलमसानी इसकी तफसीर में हम नहीं जाएंगे, सूरत सबा का जो आगाज़ है आप सुन लें, सूरत सबा के सूरत सबा अलमसानी में से है, मैंने वहीं पर तफसील से बता दिया है। 100 से कम आयतें जिनमें हैं, जिसमें सूरत वाक़िया भी है, 96 आयतें हैं इसमें,
और जो है इस सूरह से मुतालिक अल्लाह सुबहानहु व तआला ने यानी इस जैसी जो सूरतें जिसमें 100 से कम आयतें हैं, जो गोया के 200 आयतें वाली जो सूरत है उसे एक बार पढ़ेंगे, 100 से कम वाली जो आयतें हैं उसे आप उसी वक्त में दो मरतबा पढ़ लेंगे, इसलिए भी उसे अलमथानी कहा गया। और भी मुतअद्दिद वजूहातें जो मैंने वहाँ पर बता दिया है, तो ये इंजील की जगह में अल्लाह ने अता फरमाई हैं, कहा कि वह फुज़िल तो बिल मुफस्सल, और मुफस्सल इसकी भी तफसील की यहाँ पर गुंजाइश नहीं है, मैंने सूरह सबा के आगाज़ में पूरी तफसील के साथ इसको मैंने बयान कर दिया है, आप वहाँ पर सुन लें तो बड़ी बहुत मुनासिब रहेगा बेइज़्निल्लाह। तो बहरहाल अल्लाह सुबहानहु व तआला ने इसको अलमथानी में शुमार फरमाया है, इसकी एक उमूमी फजीलत है। ये हदीस सनदन सही है, एक खसूसी जो फजीलत है सूरतुल वाकिया से मुतालिक वो हदीस मुबारका है जिसमें जिसे इमाम तिर्मिज़ी रहमतुल्लाह ने अपनी असुनन की किताब तफसीर में यानी अबवाब तफसीर कुरान में सूरतुल वाकिया की तफसीर में लेकर आए हैं। इकरिमा जो अब्दुल्लाह बिन अब्बास के मवाली में से हैं और बड़े आलिम दीन हैं, वो कहते हैं कि अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा ने कहा कि एक मरतबा ऐसा हुआ कि अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु अबूबकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने रसूलुल्लाह से कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि या रसूलुल्लाह शिबता, ऐ अल्लाह के रसूल आप पर जो है मतलब बुजुर्गी के आसार हैं, मतलब बाल सफ़ेद हो जा रहे हैं आपके, यहाँ के कुछ बाल आपके सफ़ेद हो गए थे और सर के हल्के फुल्के कुछ बाल आपके सफ़ेद हो गए थे, तो अल्लाह के रसूल ने कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शैयबतनी हूदुन वल मुरसलात यानी हूदुन वल वाक़ियातु वल मुरसलात व अम्मा यतसाअलून व इज़ शम्स कुवरत, पाँच सूरतों के नाम आपने लिए कि ये जो पांच सूरतें हैं इन्हीं सूरतों के पैगाम ने मुझे बूढ़ा कर दिया है, यानी पांच सूरतों में जो पैगाम है, जो मसूलियत है, जो बातें इसे बयान की गई हैं वो पढ़ कर के जो है मेरे अंदर वो बुजुर्गी तारी हो गई है। कहा कि हूद, अलवाक़िया, सूरतुल मुरसलात, सूरतुल नबा और पाँचवीं सूरत है सूरतुल तकवीर, तो ये एक फजीलत से मुतालिक ये भी एक हदीस मुबारक है बसनद सही। यही एक हदीस मुबारक है जो खसूसी फ़ज़ाइल से मुतालिक बयान की जाती है और बसनद सही। लेकिन सूरतुल वाक़िया से मुतालिक एक हदीस मुबारक है जो बहुत ही आम है, लोगों में बहुत ही आम है और कहीं उसको असहाबे इल्म बयान कर देते हैं, उसी वजह से इसकी ज़्यादा शोहरत हुई है। इंशाअल्लाह उसका तफसीली दिरासा मैं आने वाली अभी इंशाअल्लाह नशिस्त में उसको रख दूँगा। ये एक खसूसी इसकी फजीलत थी। अल्लाह सुबहाना व तआला से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारी इन नशिस्तों को, हमारे असातिज़ा, वालिदैन, हमारे कुल मुआविनीन, मुशाहिदीन और हमारे अहले खाना और हमारे लिए ज़खीरे आखरत बनाएं। सुबहानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।